भारतीय पुलिस व्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस। भारतीय रेल व्यवस्था का जनक कौन था? लॉर्ड डलहौजी। भारतीय उच्च शिक्षा का जनक कौन था? लॉर्ड हार्डिंग। भारतीय सिविल सेवा (ICS) का जनक कौन था? लॉर्ड कॉर्नवालिस। भारतीय विश्वविद्यालयों का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड डलहौजी। भारतीय श्वेत क्रांति (दूध क्रांति) का जनक कौन था? वर्गीज कुरियन। भारतीय हरित क्रांति का जनक कौन था? इसका आंसर हमें कमेंट में बताएं।